बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या आपसे भी आलू के पकौड़े फूले-फूले नहीं बनते, ऊपर बैटर नहीं रुकता है या इसकी कोटिंग उतर जाती है, बनाते हुए ये अच्छे से फ्राई नहीं होते हैं, फूलते नहीं हैं? आप कौन-सी गलतियाँ करते हैं जिससे आपके ये आलू के पकौड़े इस तरह से ज़बरदस्त से नहीं बनते हैं? तो ये रेसिपी है आपके लिए। आपने इस रेसिपी को मुकम्मल फ़ॉलो करना है ताकि आप भी ज़बरदस्त से ये आलू के स्नैक्स या आप इसको आलू के कटलेट कह सकते हैं, ज़बरदस्त से फूले-फूले बना सकते हैं। यहाँ पर सबसे पहले तो मैंने आलू ले लिए हैं। आलू आपने दरमियाने साइज के लेने हैं, बहुत बड़े आपने ना आलू नहीं लेने हैं। उसके बाद मैं तो इसको आलू वाला कट रहा था, उसमें मैं इसको ना एक ही साइज में ना कट कर लूंगी। आप चाहे तो छुरी के साथ भी बारीक बारीक से कट कर सकते हैं। आलू ना मोटे होने चाहिए और ना बारीक होने चाहिए। आलूओं को कट करके हमने एक साइड पे कर दिया है। उसके बाद यहाँ पर मैंने ले लेना है 1.5 कप बेसन। 1.5 कप बेसन में हम शामिल करेंगे 1 टीस्पून नमक, 1 टीस्पून इसमें डालेंगे खुश्क धनिया, आधा टीस्पून जीरा पाउडर, आधा टीस्पून दड़ा मिर्च और इसमें डालेंगे 2 खाने के चम्मच कॉर्नफ्लोर। इससे बहुत ही क्रिस्पी आलू के पकौड़े बनेंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद इसमें हम शामिल करेंगे 2 चुटकी हल्दी। हल्दी भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सारा बैटर हमने अच्छे से मिक्स कर लिया। अब इसमें ना थोड़ा थोड़ा करके पानी शामिल करते जाना है। एकदम सारा पानी आपने बिल्कुल भी नहीं डालना है, पर ना ये पतला हो ना ये ज्यादा गाढ़ा हो और ना इसमें ना गुठली हो। इतना आपने इसको मिक्स कर लेना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ से आपने ना इसको मिक्स कर लेना है। यहाँ पे ये बैटर डन हो चुका है। ये अच्छे से जो है ना आलू की कोटिंग के ऊपर जाएगा। तो थोड़ा सा मैंने फ्रेश हरा धनिया लिया है। फ्रेश हरा धनिया को भी मिक्स कर लिया है। क्योंकि छोटी सी टिप शेयर करूँ, आपने पानी के अंदर डिप करके रखना। इस तरह से ना आलू आपके काले नहीं होंगे। बेकिंग पाउडर आप यहाँ पे यूज करेंगे, ये आलू को फुलाने में काम करेगा। इससे फूले फूले आपके पकौड़े बनेंगे। 2 चुटकी इस तरह से आलू को एक एक लेके आपने आलू को डिप करते जाना है बेसन के अंदर। उसके बाद यहाँ पर ना मीडियम आंच पे आपने ऑयल गर्म कर लेना है। ऑयल मीडियम आंच पे गर्म करना है। हाई आंच पे अपने ऑयल को गर्म नहीं करना। ये ऊपर से जल्दी से क्रिस्पी हो जाएंगे, कलर आ जाएगा, लेकिन अंदर से आलू आपके ना कच्चे रहेंगे। तो जब आप इस तरह से एक एक करके आलू शामिल करते जाएंगे ना, तो आपने इसको ना टच नहीं करना है 1 से 2 मिनट के लिए। 1 से 2 मिनट के बाद आप देख सकते हैं कितने जबरदस्त माशाल्लाह से ये फूलना शुरू हो चुके हैं। और आप ऑयल के अंदर देख ले, कहीं भी आपको कोटिंग उतरी हुई नजर नहीं आएगी। इसकी आप साइड चेंज करेंगे और गोल्डन कलर आने तक ना हमने ये आलू के पकौड़े जो है ना फ्राई कर लेने हैं। माशाल्लाह मैं आपको लुक चेक कराती हूँ, ये कितने जबरदस्त फूले फूले और जबरदस्त से हमारे ये आलू के पकौड़े तैयार हुए हैं। बिल्कुल कम टाइम में चाय के साथ आप स्नैक्स के तौर पे बना सकते हैं, बच्चों को बना के दे सकते हैं और रफ्तारी के लिए भी ये बेहतरीन चीज है। तो इसी तरह से बाकी के भी मैंने आलू के पकौड़े जो है ना फ्राई कर लिए हैं। अभी मैं आपको इसकी फाइनल लुक चेक कराती हूँ। ये कितने जबरदस्त एकदम परफेक्ट फूले फूले हमारे ये आलू के पकौड़े बन के तैयार हुए हैं। यहाँ पे आप इनकी लुक चेक करें कितने जबरदस्त बने। अगर आप इस तरह से आलू के पकौड़े फूले फूले बनाना चाहते हैं तो इस रेसिपी को आपने मुकम्मल वॉच करना है। चाहे आप इसको ग्रीन चटनी के साथ सर्व करें, चाहे आप इसको केचप के साथ। ये केचप की रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करूंगी। ये केचप मैंने घर में तैयार की है, जबरदस्त तैयार होती है। अगर मेरी ये आलू के पकौड़ों की रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दिया करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन लाजमी प्रेस करें। इससे मेरी आने आने वाली वीडियो आप सबसे पहले देख सके। फेसबुक पेज को भी फॉलो कर दिया करें। आपका बहुत शुक्रिया।